पपी और पपी का भाई दोनों ट्रेन में सफर कर रहे होते हैं। तभी टीटी आता है और दोनों से टिकट मांगता है, लेकिन पपी टिकट के लिए मना कर देता है। टीटी दोनों को पकड़कर उठाता है और ट्रेन से बाहर छोड़ देता है। पपी और पपी का भाई दोनों सड़क के किनारे बैठकर रोने लगते हैं, क्योंकि उनके पास घर जाने के लिए टिकट के पैसे नहीं होते हैं। अब दोनों टिकट के पैसों की समस्या का हल निकालने के लिए निकल पड़ते हैं। एक स्टेशन पर जूता पॉलिश करने का काम मिलता है। पूरे दिन मेहनत से जूतों को पॉलिश करते हैं और कुछ पैसों को जोड़कर इकट्ठे करते हैं। अब पपी सब पैसों से अपने और भाई के लिए टिकट खरीदता है और ट्रेन में आराम से खुशी खुशी दोनों सफर करते हैं। ट्रेन में सफर करते समय दोनों बहुत खुश होते हैं, लेकिन आपने इतने मेहनती पपी के लिए लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।